सो हाय गाइस, अगर आप वीडियो एडिटिंग या कुछ कर रहे हो और आपको इंस्टेंटली कोई इंस्टाग्राम पे ट्रेंडिंग ऑडियो है वो चाहिए, या इंस्टाग्राम पे जो ट्रेंडिंग फनी साउंड इफेक्ट्स है वो चाहिए, then I've found a really crazy website for you. Let's check this out. So ये वेबसाइट का नाम ये रहा, myinstance.com, and these are all the sound effects on the website. तो अगर आप देखोगे बहुत सारे इंस्टाग्राम पे ट्रेंडिंग साउंड इफ़ेक्ट्स है इसमें, जैसे कि ये रहा, ये तो आपको जैसे कि आप देख सकते हो, आपको बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स इसमें मिल जाएंगे. So to download it, what you have to do is just click on this and go here, और download mp3 पे क्लिक करना है and it will directly get downloaded. So just download and have fun.